हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube चैनल अभीस टेक यार्ड पे। और मैं हूं आपका दोस्त अभिषेक और आ गया हूं आप सभी के सामने एक बिल्कुल नए और इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। तो दोस्तों, वीडियो आगे बढ़ने से पहले मैं आप सबसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि मेरे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो देरी किस बात की, फटाफट से सब्सक्राइब बटन दबाएं और बेल आइकन भी ऑन रखें ताकि मेरे आने वाले वीडियो की अपडेट्स आपको मिलती रहे। तो चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं बिना किसी देरी के। तो दोस्तों, आज मैं JBL Clip 3 स्पीकर की अनबॉक्सिंग करूंगा और इसके साथ ही साथ मैं आपको स्पीकर का फुल डिटेल रिव्यू दूंगा। तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें ताकि कोई इंटरेस्टिंग पार्ट आपसे मिस ना हो जाए। ये है हमारा प्रोडक्ट। तो चलिए हमारे स्पीकर को बाहर निकालने का टाइम आ गया है। तो दोस्तों, हमें इस पैकेजिंग में मिलता है एक JBL का Clip 3 ब्लूटूथ स्पीकर, इसकी एक क्विक स्टार्ट गाइड और एक चार्जिंग केबल। हमारे स्पीकर को अब इस लॉक से बाहर निकाल लेते हैं। गाइस, कहना पड़ेगा ये काफ़ी ज़्यादा सिक्योरली डिलीवर किया गया है। फाइनली ये रहा हमारा छोटा सा प्यारा स्पीकर। दोस्तों, ये है JBL की बैचिंग। तो इस स्पीकर में आपको रबर ग्रिप भी मिलता है जो कि इंश्योर करता है स्पीकर कोई स्मूथ सरफेस से स्लिप ना करे। दोस्तों, ये स्पीकर में हमें मिलता है 1000 mAh का लिथियम आयन बैटरी जो कि 2 to 3 आवर्स में फुल्ली चार्ज हो जाता है और आपको 10 आवर्स तक का प्लेबैक टाइम भी देता है। और साथ ही साथ आपको स्पीकर में बिल्ट इन नॉइस एंड इको कैंसलेशन भी मिलता है जो आपको क्रिस्टल क्लियर कॉलिंग प्रोवाइड करता है। 1 साल तक की वारंटी भी दी जाती है। और सबसे बढ़िया बात दोस्तों, ये स्पीकर वाटर प्रूफ भी है। मेरे ख्याल से यहाँ पे है इसकी ऑक्स इनपुट और इसकी चार्जिंग स्लॉट। और इसे इंश्योर करने के लिए कि इस स्पीकर में पानी नहीं जाए, हमें इसकी एक कवर भी प्रोवाइड की गई है। तो अब इस स्पीकर की साउंड क्वालिटी भी टेस्ट कर लेते हैं। इसके लिए हमें सबसे पहले इसकी ऑन ऑफ स्विच को एक बार प्रेस करना होगा, जिसके बाद आपको ये साउंड दिखाई देता है। इसकी LED लाइट्स ब्लिंक करना शुरू कर देती हैं। चलिए अब हम हमारे स्पीकर को ब्लूटूथ डिवाइस से कनेक्ट कर लेते हैं। तो जैसा कि आपने देखा, मेरे कनेक्ट करते ही स्पीकर की लाइट्स स्टेबल हो गई और जिसका मतलब कि हमारा स्पीकर अब पेयर हो चुका है। ये है इसका प्लस और माइनस बटन जिससे हम वॉल्यूम अप या वॉल्यूम डाउन कर सकते हैं। और ये है इसका पॉज बटन जिससे हम म्यूजिक को पॉज भी कर सकते हैं। तो अब मैं इस स्पीकर में एक म्यूजिक प्ले करता हूँ, तो आप इसके मज़े उठाइए।
वाह, कहना पड़ेगा स्पीकर की तो साउंड क्वालिटी बहुत ही अच्छी है। इसकी साउंड क्वालिटी मुझे काफ़ी ज़्यादा पसंद आई। मे बी आपको इसकी आवाज़ उतनी अच्छे से पता नहीं चल पा रही होगी, बट ये स्पीकर बहुत ही अच्छा है। अगर आप म्यूज़िक के शौकीन हैं तो मैं आपको ज़रूर रिकमेंड करूँगा कि आप ये स्पीकर को परचेस ज़रूर करें। और हाँ दोस्तों, अगर आपको स्पीकर की वाटरप्रूफ टेस्ट देखनी है तो आप हमें कमेंट करें। फिर मिलते हैं आपसे एक बिल्कुल नई वीडियो के साथ। टिल देन टेक केयर, बाय बाय।